एक बहुत बड़ी मुर्गी थी, लेकिन वह अंडे नहीं देती थी। तभी किसान ने उसे एक दवाई पिलाई। उसके बाद मुर्गी हर 5 मिनट में एक अंडा देने लगी। धीरे धीरे किसान का पूरा घर अंडों से भर गया। फिर तो पूरे खेत में भी अंडे ही अंडे फैल गए। मुर्गी और किसान दोनों बहुत परेशान हो गए। तब किसान ने सारे अंडों को ट्रक में भरकर शहर ले जाना शुरू किया। जल्द ही हर दुकान में सिर्फ अंडे ही अंडे नजर आने लगे, लेकिन मुर्गी ने अंडे देना बंद नहीं किया। थक हार कर किसान ने उसे एक ऐसी दवाई पिलाई जिससे अंडे देने बंद हो जाएं। अब मुर्गी एक भी अंडा नहीं देती, लेकिन अब मुर्गी बहुत रोती है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।